नाजरीन, मैं हूँ आपका दोस्त डॉक्टर नईम खान। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल डेयरी फार्मिंग एंड मैनेजमेंट। आज की जो वीडियो है वो है न्यूबलाइज़र मशीन के ऊपर कि न्यूबलाइज़र मशीन जो है वो किस तरह काम करती है, किस तरह हमने उसको इस्तेमाल करना है और इसके क्या क्या फ़ायदे हैं। तो पहले मैं आपको बताता चलूँ कि न्यूबलाइज़र मशीन के फ़ायदे क्या हैं। न्यूबलाइज़र मशीन जो आपने इस्तेमाल करनी है वो कोई भी अगर कफ रेस्पिरेटरी ट्रैक के इन्फेक्शन में है, कोई भी अगर आपको रेस्पिरेटरी साइन उसमें नज़र है जैसे कि नेज़ल डिस्चार्ज हो गया, या रेस्पिरेटरी साइन में ये है कि रैपिड ब्रीथिंग हो गई, शैलो ब्रीथिंग हो गई, एब्डोमिनल ब्रीथिंग हो गई, या यानी ज़ोर ज़ोर से अगर जानवर या आपका काफ जो है वो सांस ले रहा है, तो उसमें आपने न्यूबलाइज़र मशीन को यूज़ करना है। ये काफ़ी ही इफ़ेक्टिव है। तकरीबन नमूनिया के केसेस में 90% तक इसकी रिकवरी जो है वो हमने देखी है। जी, तो मैं पहले आपको न्यूबलाइज़र मशीन के बारे में बताता हूँ। ये है जी न्यूबलाइज़र मशीन। अब मैं इसके मज़ीद जो पार्ट्स हैं उनके बारे में मैं आपको बताता हूँ। ये टोटल जो है ये है मेडिकल चैम्बर। इसकी जो टोटल लिमिट है वो 8 ml है और इसको कहते हैं हुज या इसको पैप भी आप कह सकते हैं। इसके 2 सिरे होते हैं। एक जो सिरा है वो आपने मेडिकल चैम्बर के साथ कनेक्ट करना है और जो इसका दूसरा सिरा है वो आपने मशीन के साथ कनेक्ट करना है। ये वाली जो जगह है ये इसका है माउथ पीस, इसको कहते हैं माउथ पीस। अब इसके ऊपर जो लिड है, जो ढकना है, इसके अंदर हमने मेडिसिन डालनी है। मेडिसिन में 4 ml हमने नॉर्मल सिलाइन डालनी है, 2 ml इंजेक्शन है क्लीनर ये डालना है, और जो 2 ml है वो इंजेक्शन है एटम ये वाला, ये आपने डालना है। जैसे कि मैंने आपको बताया इसकी टोटल लिमिट 8 ml है, तो 8 ml में 4 ml नॉर्मल सिलाइन, 2 ml इंजेक्शन एटम और 2 ml इंजेक्शन क्लीनर ये आपने डाल। ये मेडिसिन भी इसके अंदर डाल दी है। जो 8 ml मैंने आपको कहा था इसके अंदर सोल्यूशन डालना है। 4 ml नॉर्मल सिलाइन, 2 ml इंजेक्शन एटम और 2 ml जो है इंजेक्शन क्लीनर है। अब हम इसको लगाने जा रहे हैं। अभी हमने न्यूबलाइज़र मशीन यूज़ की है। आपने देखा है न्यूबलाइज़र मशीन हमने किस तरह इस्तेमाल की है। अभी मैं आपको इसकी ओरल और जो इंजेक्टेबल मेडिसिन यूज़ करनी है उसके बारे में बताता हूँ। ओरली आपने सिरप आता है, उसका पार्ट मोलाजिस साल्ब्यूटामोल, वो वेंटोलिन हो गया, या दूसरा है हेड्रालिन, वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो वो आपने 30 ml जो है वो सुबह और 30 ml जो है वो शाम को इस्तेमाल करना है। और जो इंजेक्टेबल मेडिसिन है उसमें पहले आपने डेक्सा हो गया इंजेक्शन है, डेक्सामेथासोन, वो आपने यूज़ करना है। और दूसरा जो है वो है जी एक ब्रोंकोडायलेटर है, अमाइनोफेलिन के नाम से आता है, वो आपने आईवी यूज़ करना है। और तीसरा जो एंटीबायोटिक है उसमें आपने टैलोपिन इस्तेमाल करनी है। टैलोपिन अगर नहीं यूज़ करना चाहते तो नेफ्लोर भी है, वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। दोनों के जो हैं वो रिज़ल्ट काफ़ी अच्छे हैं। अगर ये आप मेडिसिन जो है यूज़ करते हैं और साथ में न्यूबलाइज़र मशीन का इस्तेमाल करते हैं तो इंशाल्लाह आपका काफ जो है विद इन 7 to 8 डेज़ के अंदर इंशाल्लाह रिकवर हो जाएगा। और न्यूबलाइज़र मशीन का जो रिज़ल्ट है वो 90% तक जो है वो हमने देखा है कि काफ़ी इफ़ेक्टिव रहा है।